गाइस बहुत लोग बोलते हैं कि आजकल गांव में बांदर नहीं दिखते, कहाँ से दिखाएंगे। सब व्लॉगिंग जो कर रहे हैं। गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो सब। आज मैं और मेरा रामू चले हैं जंगल एडवेंचर पे। जंगल में रहने का मजा है कुछ और है यार, ठंडी फ्रेश हवा। या अब तो शिमला में भी बहुत गर्मी आने लगी यार, पता नहीं क्या होगा। क्या गाइस, आपने ये देखा जंगली मुर्गा? इसे देख के तो एक बात याद आ गई, जंगली मुर्गा किसने खाया?